हेलो सर। हाँ सर। बैठिए। क्या हुआ है? वो मेरे बैग में पेन रहता है हर वक्त। हाँ। ज़्यादातर हम बैग में पेन रहता है, हम 10-15 मिनट की कुर्सी में बैठ पाते हैं, उसके बाद उससे ज़्यादा नहीं बैठ कितना पाते। दिन से है ऐसा सर? ये अप्रोक्स करीबन 3 से 4 साल से मेरा ऐसा चल 3-4 रहा साल हो गया? हाँ। डॉक्टर दिखाए थे? हाँ, डॉक्टर को भी दिखलाए और बहुत 4-5-6-7 डॉक्टर को दिखा दिए, बढ़िया डॉक्टर का, न्यूरो डॉक्टर, हड्डी डॉक्टर सबको दिखाए, मगर हमको रिलीफ नहीं मिला। तो एक्सरसाइज कुछ बोले थे क्या? एक्सरसाइज बोले थे, एक्सरसाइज हम करते भी थे, सुबह शाम 2 मरतबा करते थे, अच्छा। कभी कभी ज़्यादा भी करते थे, मगर रिकवर कभी नहीं हो पाया। अच्छा अच्छा अच्छा। तो आप क्या काम करते हैं? हम जो है वो कारीगर का काम करते हैं, बैठ करके झुक करके काम करना अच्छा दूसरी क्या कारीगर में? कारीगर मतलब सोना चांदी का जो काम होता सोना है ना, चांदी अंगूठी का वूठी जो काम, बनता है बैठे वो। बैठे काम करते तो हैं। उसी वक्त से हमारा ये प्रॉब्लम क्रिएट हो गया है। अच्छा हमको लगता है कि उसी वक्त जो झुक कर जो काम करते लंबा तक, तो सब बोला उसी की वजह से हुआ होगा। सर ठीक ही बोले। हाँ। हेलो व्यूअर्स, मैं कायरोप्रैक्टर विप्लव कुमार। और आप व्यूअर्स इनका केस हिस्ट्री सुने। ये कोई बड़ा इधर उधर का काम नहीं करते कि दौड़ना भागना कूदना फादना, जैसे कुछ भी नहीं करते, बैठे जो है सुनार का काम करते हैं, फिर भी इनको हुआ है पेन। दैट मीन्स इनका पॉस्चर सही नहीं रहता। तो हम व्यूअर्स से यही रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि जो भी काम करें अपना पॉस्चर को जरूर मेंटेन करें, ताकि ये प्रॉब्लम ना हो और इनको 4-5 साल से पेन में भुगत रहे हैं। ठीक है सर, आप इधर माथा कीजिए और उधर पैर कीजिए। फ्लैट से सो जाइए, फ्लैट इधर इधर मूव करके पूरा घूम जाइए, पूरा घूम जाइए। हाँ, हाथ दोनों पीछे ले लीजिए। व्यूअर्स, मैं इनका जो है देख रहा हूँ L4 और L5 S1 में इनका थोड़ा सा जगह स्वेलिंग है, यानी थोड़ा बल्स है और थोड़ा पोस्टीरियर शिफ्टेड है। ठीक है, मैं इसको एडजस्ट कर रहा हूँ। आप पहले फ्लैट सो जाइए, घूम के सो जाइए, नीचे चले जाइए। लूज है, एकदम लूज। लूज है। लूज है। रिलैक्स रिलैक्स। दोनों पैर दबा के पकड़िए, जैसे इधर ना आए। हाँ, जी बंद कर रखिएगा, दांत दबा के रखिएगा, फुल बॉडी स्ट्रेचिंग। आ जाइए और आ जाइए और आ जाइए। बस आप दोनों पीछे ले लीजिए। लूज लूज।
मैं सर दबाऊंगा आपका। हाँ सर। हाँ, जहाँ पर पेन हो आप बोलिएगा। ठीक। उससे बिफोर यहाँ पर टाइम बस और थोड़ा टाइम ओके। हाँ वही कर। यहाँ पर पेन। हाँ अच्छा। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, शाबाश। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़िए छोड़िए छोड़िए। लंबा छोड़िए, मुंह से लंबा छोड़िए। हाँ शाबाश। आप थोड़ा आ जाइए इधर, आप थोड़ा इधर। नहीं आप ऐसे करिए। हाँ, चलो चलो। हाँ नमस्कार। इसको लॉक करिए और सामने आ जाइए, सामने आ जाइए। इसको खोल दीजिए और सीधे से ये बस खींचिए ना, ये वाला पैर छोड़िए। अच्छा ठीक, लंबा सांस लीजिए और एक बार और एक बार। विजय माता कीजिए और आ जाइए। इसको लॉक करिए, इसको थोड़ा सा लूज रखिए। हाँ और थोड़ा और देखिए लूज, ये वाला लॉक करके लॉक इसको ढीला करिए, जाने दीजिए, जाने दीजिए, जाने दीजिए, पहले शरीर जाने दीजिए। लूज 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 लूज। हाँ दीजिए। हाँ और एक बार और एक बार। पैर को नम कीजिए। व्यूअर्स इनका लेग लेंथ में चेक कर रहा हूँ, लूज रखिएगा। हाँ सर। हाँ सर इनका देखिए व्यूअर्स, इनका लेफ्ट जो है
टो और राइट टो, दोनों में डिफरेंस यही है कि राइट साइड का जो टो है लेफ्ट से बड़ा है। ये ड्यू टू पेल्विस, पेल्विस की वजह से ये होता है। ऊंचा नीचा में बैठ जाना या फिर ऊंचा नीचा में चलना या फिर कमर टेढ़ा होकर खड़ा रहना, जिसकी वजह से वाला होता है। मैं अभी एडजस्ट कर उनका दोनों कंधे को पकड़ छोड़ देता हूँ। बैठिए आराम से बैठिए, शाबाश। आने मत दीजिएगा, पैर लूज रखिएगा। आराम से दबा के पकड़िए, बस बस लूज रखिएगा, पैर लूज लूज। हाँ शाबाश, और थोड़ा ऊपर उठाइए, लूज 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 रखिए पैर, लूज लूज, अब लूज। अब इनका जो है लेग लेंथ सेट हो गया। मैं अब हिप जॉइंट इनका एडजस्ट कर रहा हूँ। आप आ जाइए इधर, बस आप एक काम कीजिए, आइए इधर, यहाँ रखिए, यहाँ एक हाथ दीजिए, वैसे मत बैठिए, इसी वजह से। हाँ बस आप देखिए, यहाँ एक बोन है, इस यहाँ पर रख दीजिए और यहाँ पर एक। आप सांस मत रोकिएगा, है ना। सांस लंबा सांस लीजिए, दबा के रखिएगा, खूब जोर से दबा। रिलैक्स, चलिए चलिए जाइए, बस हुआ। इधर माथा करके आ जाइए, बस वैसे पकड़ना है ये हड्डी। उठे रिलैक्स, सर कीजिए, बस आप दोनों यहाँ पर रखिए हाथ। आप एक काम कीजिए, कंधा का पकड़िए, लंबा सांस छोड़िए, लंबा सांस, और आ जाइए, अब खड़े हो जाइए, बैठे रहिए, गर्दन का देखिए। क्लोज क्लोज कर दिए, हाथ बंद कर दिए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, अरे लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। अब क्या करना है, एक जगह खड़ा रहिए, हाथ पीछे लीजिए, हाथ पीछे लीजिए, हमारे हाथ के ऊपर रखिए, एक जगह खड़े रहिए। मैं आपका पूरा बॉडी का स्ट्रेंथ खींच रहा हूँ, मेरे ऊपर छोड़ दीजिएगा।
छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, छोड़। हाँ, हाथ ढीला है, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, लंबा सांस छोड़। अब चल के देखिए कैसा लग रहा है। चलिए। ऐसे तो सर हल्का महसूस कर रहे हैं। हाँ, बेटर महसूस कर रहे हैं। आप बैठने से आपको पेन होता था ना? हाँ सर, बैठ के देखिए। अभी बैठ तो पाए सर, हाँ लेकिन जहाँ पर आप दबाए थे ना, हाँ, उस पॉइंट में थोड़ा सा महसूस हुआ कि आप दबाए हैं ना, थोड़ा हाँ, वहाँ पर हल्का हल्का पेन हो रहा है। हल्का हल्का पेन है। और बाद बाकी तो सर हमको ज़्यादातर बैठने में और खड़ा रहने में तकलीफ था। हाँ, पैर उठा के देखिए, पैर उठा के ऐसे फोल्ड करके पैर उठा ऐसे के। में कोई तकलीफ नहीं था सर। हाँ ऐसे हम उठा पाते थे। हाँ, अच्छा, ये हम उठा पाते थे, इसमें कोई तकलीफ नहीं था। हाथ का सारा फ्लेक्शन सारा कर पाते थे, उसमें कोई तकलीफ नहीं। अच्छा, तकलीफ था कि हम रेगुलर ज़्यादा देर तक ऐसे बैठ नहीं पाते थे। बैठ जाइए। हम लोग का इंडियन टॉयलेट में जैसे बैठते हैं वैसे बैठ नहीं पाते थे। हाँ, वैसे बैठ नहीं पाते थे। अभी आराम से बैठ गए। हाँ, अभी हम बैठ गए। आपको, आप बोल रहे थे कि 10-15 मिनट बैठने से आपको पेन आता है। हाँ सही बात है ना? हाँ सर। तो आप देखते हैं, ठीक है? हाँ। बैठ के देखिए, बैठ जाइए, बैठे रहिए। तो सर आपका जो 5 मिनट जो बैठने बोल रहे थे, बैठ नहीं पा रहे हैं, हाँ। वो वाला 4 मिनट तक बैठे और पेन आने लगा। हाँ। ठीक है, खड़े हो जाइए, खड़े रहिए। आप थोड़ा पैर पकड़ लीजिए बहन का। अब मेरे हाथ के ऊपर हाथ दे दीजिए। और चलो, आप थोड़ा भैया, थोड़ा नीचे, और थोड़ा आप आगे चले दीजिए। ठीक है, नीचे हो गया और नीचे आ रहा है? छोड़ दीजिए मेरे ऊपर। हाँ, हाँ सर, पहले से थोड़ा आराम मिला। पहले थोड़ा कम टाइम रहा, उसमें ज़्यादा टाइम रहा था। ठीक है। हाँ हाँ, थोड़ा सा रिलीफ है, अगले बार से ज़्यादा बेटर रिलीफ है। रिलीफ है? हाँ, बहुत बेटर है। ये पैर को लीजिए, उठाइए, ये पैर को उठाइए, मेरा दीजिए, फिर उठाइए, पैर को दीजिए। अब देखिए बैठ के। ठीक है सर, ठीक है, बढ़िया। पहले से आ गया। हाँ वो जो आपका कंप्रेस था ना, हाँ सर। L4 L5 जो डिस्क बल्स था, हाँ सर। वो वाला उठ गया। हाँ, ठीक है सर। अब आप चलिए, चलिए। हाँ, पूरा मूव कीजिए, पूरा घर। थोड़ा उछल के देखिए, उछल के देखिए। हाँ, उछलते रहिए। पहले से आराम है? हाँ सर, पहले से रिलीफ है। पैर पैर उठा के उछल के देखिए, ऐसे पैर उठा के उछल के देखिए। अच्छा। हाँ, उछल के, उछल के। वो हाँ, दोनों पैर। अभी ठीक है सर। ये आपका पहला सीटिंग है नहीं? हाँ, पहला। और पहला सीटिंग में आपको लगभग कितना आराम मिला? पहले सेटिंग में सर लगभग हम कह सकते हैं 70-80% हमको रिलीफ मिल गया। 80% आराम मिला। कितने साल से आप भुगत रहे थे? ये करीबन 3 से 4 साल एप्रोक्स। 4 साल से भुगत रहे थे। हाँ डॉक्टर लोग क्या बोल रहे थे, सर्जरी के लिए बुलाना क्या? सर, डॉक्टर सर बोले थे कि सर्जरी तो करना ठीक नहीं रहेगा, आपका एज कम है। हाँ तो आप रेगुलर एक्सरसाइज कीजिए। हाँ। तो हम कर रहे थे, सुबह शाम एक्सरसाइज कर रहे थे। हाँ। मगर रिकवर होने का नाम नहीं ले रहा था। अच्छा। तो मोटामोटी सर फिर बोले कि अगर लास्ट स्टेप अगर नहीं तुम्हारा ठीक होगा तो तुमको करना पड़ेगा सर्जरी। तो सर आपने जो मेरे को बुलाया, कहाँ से देख के बुलाया फिर? आपको यूट्यूब में देखे थे सर। यूट्यूब में देखे? यूट्यूब में सर्च की, क्योंकि रजनी वो एक सर थे ना, पटना के कोई? पटना के, क्या नाम है? अच्छा। तो उनको कौन काम थे ना, हाँ तो उनको देखे थे, तो कैरियोग्राफर लिख करके हाँ, सर्च किया था, दुर्गापुर से निकला था, आप निकला, आपका कॉन्टैक्ट नंबर दिया था, तो आपको हम कल कॉल अच्छा, किया। थैंक यू। तो व्यूअर्स, इनका जो प्रॉब्लम था
लगभग इनको 70 to 80% इनको रिलीफ मिला और एक सिटिंग में। तो उनका ये कहना रहता है कि आप एडजस्ट करते हैं और क्रैकर्स का जो साउंड जोर से नहीं निकलता, तो क्या सर आपका जो मैं एडजस्ट किया क्रैकर का साउंड निकल रहा था या नहीं? हाँ, वहाँ जब फोड़े थे हाँ। और स्टेज करके पकड़े जब उठाए हाँ, तो सब कुछ निकला, यानी साउंड निकला। यानी क्रैकर का साउंड निकलता है, लेकिन हम जोर से नहीं, इसलिए आप लोगों को सुनाई नहीं देता कि मेरा जोर से नहीं निकला। लेकिन उसमें आजकल बहुत कुछ इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया बहुत डेवलप किया, इसमें छोटा छोटा जो माइक्रोफोन स्पीकर वगैरह सब लगाते हैं जिससे साउंड और ज़्यादा निकले। तो मेरा छोटा सा मोबाइल से मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ और जैसा है वैसे ही मैं दे रहा हूँ, इसमें कोई एडिटिंग नहीं किया जाता है। ओके सर, थैंक यू। थैंक यू।